राजधानी रांची सहित राज्य भर में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। सवेरे गुनगुनी धूप निकलती है तो शाम होते होते कनकनी बढ़ती जा रही है। गर्म और सर्द के इस मिश्रण का असर सीधे तौर पर सेहत पर पड़ रहा है। सर्दी, खांसी, बुखार, ब्लड प्रेशर की शिकायत काफ़ी बढ़ गई है। राजधानी के सदर अस्पताल में यूं तो हर रोज़ सैकड़ों मरीज अपना इलाज कराने पहुंचते हैं, लेकिन रविवार को यह संख्या ज़्यादा देखने को मिली है। बुखार है और अभी जो ठंडा आ गया है तो उसके चलते थोड़ा ज़्यादा फीवर वर हो रहा है सब बच्चे लोग का। आए हैं और चक्कर तो हमेशा काटते रहते हैं क्योंकि ठंडा आ गया है। 2 बेटी है मेरी, अब सारा मतलब हम लोग सब कोई आते जाते रहते हैं तो सर्दी खांसी तो बुखार आम बात है सबका। हाँ हाँ एकदम। किसी मरीज को सर्दी खांसी है तो किसी मरीज का ब्लड प्रेशर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। वहीं ठंड की वजह से सर दर्द भी शिकायत मिल रही है। दरअसल राज्य के सरकारी अस्पताल में अचानक से मरीजों की संख्या 20 से 25% की वृद्धि हुई है। मेडिसिन ओपीडी में चिकित्सा 55 से 60 मरीजों को हर दिन देख रहे हैं। तो वहीं इन्होंने बताया कि अगर बच्चों में ऐसी समस्या है तो तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि यह वायरस धीरे धीरे इम्यून सिस्टम करता है और इसका इलाज वक्त रहते नहीं किया गया तो घातक हो सकता है। वैसे में थोड़ी लापरवाही इंसान को बीमार बना रही है, इसलिए ज़रूरी तो एहतियात बरतने की और विशेष कर बच्चों का खास ख्याल रखने की सलाह चिकित्सा दे रहे हैं। वहीं इन्होंने बताया कि अगर बच्चों में ऐसी समस्या है तो तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि यह वायरस धीरे धीरे इम्यून सिस्टम अटैक करता है और इसका इलाज वक्त रहते नहीं किया गया तो घातक हो सकता है। जो पेशेंट आ रहे हैं, क्योंकि अभी ठंड का मौसम इंटर कर रहा है तो टेम्परेचर अप डाउन हो रही है, जिसके कारण वायरल का डेवलपमेंट वो ज़्यादा फैल रहा है। सर्दी खांसी बुखार के ज़्यादा पेशेंट आ रहे हैं, साथ में टाइफाइड भी है, डेंगू भी है, वायरल ज़्यादा ही पेशेंट आ रहे हैं सर्दी खांसी के। रोज़ पेशेंट तो करीब करीब हम लोग देख रहे हैं तो अभी तक तो हमने 80 पेशेंट देखे हैं, उसमें से करीब 30% आपको वायरल के ही आ रहे हैं। अच्छा, ये वायरल फीवर हर एक आदमी के लिए अलग अलग होता है। जिसका इम्यूनिटी अच्छा है उसको कम डैमेज करता है, लेकिन जिसको इम्यूनिटी कम है, कमज़ोर है, उन लोगों को जैसे मॉर्निंग में ठंड टेम्परेचर कम रहता है, इवनिंग में कम रहता है, उस समय आपको जैकेट स्वेटर ये लोग पहन के जाना चाहिए। विटामिन सी अभी बहुत इम्पोर्टेंट है, इसका रोल विटामिन सी से इम्यूनिटी आपको बढ़ता है, इसलिए विटामिन सी लेना चाहिए। नींबू, ऑरेंज ये सब ज़्यादा लेना चाहिए, जूसी फ्रूट्स है वो ज़्यादा लेना चाहिए। मेरे हिसाब से तो उचित नहीं है, क्योंकि आप तो जनरल फीवर के लिए दुकान से आप बोलिएगा फीवर का, सर्दी खांसी का है तो उस हिसाब से देगा, लेकिन हो सकता है आपको टाइफाइड हो सकता है आपको डेंगू हो, तो डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट लेके दवा मेडिसिन लेना चाहिए। तो आप हमारे न्यूज़ रांची क्राइम चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, फॉलो और कमेंट कीजिए। थैंक यू।